ये पेप्सी वाला बात कर रहा होता है। तभी ये लड़का सीढ़ी से अपने साथी को ड्रम से धकेलता है। इसका साथी आकर पेप्सी को ड्रम में भरने लगता है। लड़का सभी पेप्सी को ड्रम में भरकर अपने साथी को थमा देता है और दोनों लड़के सीढ़ी को उठाने लगते हैं। सीढ़ी को उठाकर वहां से चले जाते हैं और लड़का बात करता रह जाता है। लास्ट में जो होता है वो देखने से पहले श्री राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जब लड़का फोन से बात करके देखता है तो पेप्सी वहां नहीं होती।